हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हिम स्टडी आइकन फॉर डिफेंस रिलेटेड अपडेट। सब्सक्राइब माय चैनल। तो जैसे कि एसएसबी हेड कांस्टेबल का रिजल्ट जो है वो निकल चुका है, जिसका पेपर जो था वो 3 जैन को हुआ था और ये 2018 की रिक्रूटमेंट है। और इसमें जो है 450 कैंडिडेट जो है वो क्वालिफाई हुए हैं, शायद 450 प्लस ही हैं। और इसमें जो है मेरी भी सिलेक्शन हुई है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, पंकज कुमार सपड़ी सेंटर से जो मेरी सिलेक्शन हुई है। तो मेरे जो मार्क्स थे वो 52 मार्क्स थे और जो मेरा टायर सेकंड था, पेपर सेकंड, उसमें उसका भी जो मेरा पेपर था वो अच्छा ही हुआ था। तो उसमें भी मेरे अच्छे ही मार्क्स होंगे। और एक मेरा फ्रेंड भी है, उसके भी 52 मार्क्स हैं, उसकी भी सिलेक्शन हुई है। तो आप अपने जो मार्क्स हैं वो कमेंट ज़रूर करें, ताकि हम पता कर सकें कि कितनी जो है मिनिमम मेरिट गई है। और कैटेगरी लिख के जो है अपना मार्क्स जो है वो कमेंट करें। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।